ये देखें, ये हमारे पास है इनफिनिक्स की स्किप। तो हम इसकी चार्जिंग बेस चेंज करेंगे। तो ये देखें, इस तरह इसे मशीन में पंच कर लेंगे। ठीक है, तो हल्का से इसे हम वॉश कर लेंगे MPC के साथ। और ये हम IC पेस्ट लगाएंगे हल्की सी इसके, और हीट गन की मदद से उतारेंगे इसको। फिर इसके पॉइंट अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। ठीक है, MPC के साथ। और दोबारा इस पर हल्की सी पेस्ट लगाएंगे हम। ठीक है, चार्जिंग जैक के पॉइंट पे भी थोड़ी सी हल्की सी पेस्ट लगा लेंगे। ठीक है, उसके बाद इसे सोल्ड कर लेंगे काबली के साथ। और उसके बाद इसको ऊपर रख देंगे। ठीक है, और इसे हीट की मदद से दोबारा इसको लगाएंगे। तो हमारी चार्जिंग बेस लग गई है। ठीक है।